माही जी, आपका बहन का फ़ोन आया है, प्लीज़ पिकअप द कॉल। माही जी, अब प्लीज़ फ़ोन को रिसीव करिए और बात करिए। प्लीज़ पिकअप द कॉल माही जी, प्लीज़ पिकअप द कॉल। बहुत ही ज़रूरी बात करनी है माही जी आपसे, प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। प्लीज़ पिकअप द कॉल। माही जी, आपकी छोटी बहन का फ़ोन आया है, प्लीज़ अपना फ़ोन को रिसीव करें और बात करें। प्लीज़ पिकअप द कॉल, प्लीज़ पिकअप द कॉल।